सो हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। अगर आपका मोबाइल ऑन नहीं हो रहा है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना। इस वीडियो में मैं आपको इस प्रॉब्लम का सलूशन बताऊंगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, अगर आपका मोबाइल ऑन नहीं हो रहा है, जब आप पावर बटन पर लॉन्ग प्रेस करते हो तो स्क्रीन पर कुछ भी नहीं आ रहा है, ओनली यहाँ पर ब्लैक स्क्रीन है। तो फ्रेंड, अगर आपके मोबाइल में भी ये प्रॉब्लम है तो इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए फ्रेंड सबसे पहले आपने ट्राई करना है कि अपने मोबाइल को आपने चार्जिंग पर लगाना है। यहाँ पर फ्रेंड आपने अपने मोबाइल को 30 मिनट तक चार्जिंग पर रखना है। 30 मिनट के बाद फ्रेंड आपने देखना है और 30 मिनट के बाद अपने मोबाइल को पावर बटन पर लॉन्ग प्रेस करें तो फ्रेंड आपने चेक करना है। अगर ऑन हुआ तो सही है, अगर ऑन नहीं हुआ तो फ्रेंड देन नेक्स्ट ये है कि आपने अपने मोबाइल का चार्जिंग यहाँ पर पोर्ट देखना है। अगर आपके मोबाइल का चार्जिंग पोर्ट ख़राब है तो फिर भी आपका मोबाइल चार्ज नहीं होगी और आपका मोबाइल भी ऑन नहीं होगी। सो फ्रेंड, आपने सबसे पहले तो चार्ज पर लगाना है। देन सेकंड ये है कि अपने मोबाइल का चार्जिंग पोर्ट इसको देखें, अगर ख़राब है तो नहीं होगी। और थर्ड फ्रेंड ये है कि अपना मोबाइल चार्जर को चेंज करें, किसी दूसरे चार्जर को 30 मिनट तक आप आपके घर में अगर दूसरा चार्जर है तो फ्रेंड उसको अपना मोबाइल यहाँ पर आपने रखना है। देन ट्राई करें तो फ्रेंड आपका मोबाइल वर्क करेगी। बस ये 3 तरीके हैं। एक तो ये है कि अपने मोबाइल को चार्जिंग पर रखें 30 मिनट तक, और दूसरा ये है कि अगर फिर भी ऑन नहीं हुआ तो आपने अपने मोबाइल का चार्जिंग बेस यहाँ पर चेक करना है। अगर ख़राब है तो आपने चेंज करना होगा। और थर्ड ये है कि अपना मोबाइल चार्जर चेंज करें। सो फ्रेंड, आप इन तरीक़ों से ये प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हो। ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।